बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आज का मौजू खांसी का है। खांसी क्या होती है? जब भी कोई चीज़ हमारी सांस की नालियों के अंदर जाती है तो कुदरती तौर पर हमें खांसी आती है। जब भी कोई ज़रा सांस की नालियों में जाएगा तो हमें बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है, बड़ा हो या बच्चा हो। तो दोस्तों, ये बहुत आसान टोटका मैं आपको बताने जा रहा हूँ। आप सरसों का तेल ले लें, 2 चम्मच या 3 चम्मच सरसों का तेल नीम गर्म कर लें और उसके बाद अच्छी तरह अपने गर्दन की दोनों तरफ अच्छी तरह मालिश करनी है। ये 2-3 मिनट आपने ये अमल करना है। अगर तेल ठंडा हो जाए तो आप तेल दोबारा गर्म कर लें और ये अमल आपने 2-3 दिन करना है। बड़ा हो, बच्चा हो या बूढ़ा हो, किसी भी उम्र का हो, तो इंशाल्लाह बहुत फ़ायदा होगा और खांसी ख़त्म हो जाएगी। इसके साथ ही मुझे इजाज़त दें। खुदा हाफिज़।